कैसे हो मेरे दिल के आप चिकलाउड, तुम देख रहे हो तुम्हारे भाई का चैनल गीतम चोपड़ा। सो गाइस आज की वीडियो ना बहुत ज़्यादा स्पेशल होने वाली है, क्योंकि यार आज मैं अपना पीसी बिल्ड कराने वाला हूँ। यार बहुत टाइम से मेरे मन में था कि मैं अपना एक पीसी बिल्ड कराऊँ। सो गाइस मुझे एडिटिंग के लिए थोड़ा बहुत चाहिए होता है, तो यार मैंने सोचा चलो यार जाके मैं नेहरू प्लेस जाता हूँ, नेहरू प्लेस में पीसी बिल्ड करा लेता हूँ। सो गाइस बहुत बढ़िया वीडियो होने वाली, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। और यार नीचे सब्सक्राइब का बटन है, जाके सब्सक्राइब कर दो भाई, बिना सब्सक्राइब करे मत जाना भाई, ठीक है। तो ये नीचे मेरा इंस्टाग्राम हैंडल आ रहा है, नीचे इंस्टाग्राम हैंडल को भी फॉलो कर लो जाके। तो चलो गाइस फटाफट वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेट्स प्लैन द ट्रिप। और ये प्रोसेसर पूरे दिल्ली में नहीं, पूरे इंडिया में नहीं मिलेगा। 3,40,000 रुपये। गाइस अभी हम आ चुके हैं सोना रेस्टोरेंट पर। ये रहा ऊपर मेन्यू और ये हमारे यश छोटे टोनी स्टार है ना, टोनी स्टार दे रहे हैं, टोनी स्टार दे रहे हैं। अभी हमने मसाला डोसा लिया है, यहाँ का बहुत ज़्यादा फेमस है नेहरू प्लेस का। और साथ ही साथ हमने लिया ये समोसा नहीं खाता ना, ये समोसा नहीं खाता, तो हमने समोसा ले लिया और एक कोक ली थी। और ये सामने माइक जो अभी हमने ऑन नहीं किया। तो भाई फटाफट ये खाते हैं और उसके बाद अपना ब्लॉग कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। Haven't got a clue as to why the world is filled with lies. सो गाइस मैं बहुत ज़्यादा परेशान था क्योंकि ना रिश्ते नहीं आ रहे थे मेरे पास। तो यार फाइनली मुझे जीवनसाथी.com मिल गया है। तो यार अब यहाँ पे मैं जाऊँगा और मुझे रिश्ते आने लग जाएंगे। तो देखो यार यहाँ पर है नेहरू प्लेस में, अगर आप अपना पीसी भी बिल्ड करा सकते हो, साथ ही साथ में रिश्ता भी बिल्ड करा सकते हो, ठीक है गाइस, इस बात को ध्यान रखना। सो गाइस फाइनली मैं आ गया हूँ कंप्यूटर लैपटॉप स्टोर पर। तो यार पहले मैं बता दूं, पहले यहाँ पे मैंने एक ब्लॉग करा हुआ है, मतलब बेसिकली एक पूरी कस्टम पूरी शॉप की वीडियो बनाई थी। उसमें क्या हुआ था यार, पहली बात तो लोगों ने प्यार भी बहुत ज्यादा दिया। हेट का रीजन ये था कि ऑलमोस्ट 2 साल पहले एक बंदे ने वीडियो बनाई थी, उस वीडियो में यहाँ से प्रोसेसर लेके गया है और यहाँ का एक फेक बिल था, वो पूरा जीएसटी वाला बिल भी नहीं था, मतलब एक तरह से रॉ बिल मान लो। अब वो जाके किसी शॉप पे जाता है और दिखाता है कि भाई ये वाला बिल है और इसमें ना ये वाला इन्होंने मुझे प्रोसेसर दिया है, और उस प्रोसेसर ना वो उसका जो बॉक्स होता है उसके बैच नंबर से मैच नहीं कर रहा होता। तो भाई मेन सीन वहां पे होता है, और उस सीन के बाद भाई कहते हैं कि भाई यहाँ के तो सारे प्रोडक्ट्स फेक मिलते हैं। मैं भी आज यहाँ पे अपना एक पीसी बिल्ड कराने आया हूँ। बेसिकली मेरा मेन पर्पस ये था कि मैं भी अपना एक पीसी बिल्ड करा लूँ। मुझे एक एडिटिंग सॉफ्टवेयर पर्टिकुलर में बहुत यूज करता हूँ, सोनी वेगस प्रो हो गया, फिल्मोरा थोड़ा बेसिक हो जाता है, और अपना आपका हो गया प्रीमियर प्रो हो गया। तो यार इतने सारे अडोब के सॉफ्टवेयर यूज करने के लिए ना कॉन्फ़िगरेशन अच्छी चाहिए होती है। तो मैंने सोचा आज यहाँ पे भाई की शॉप पे आते हैं कंप्यूटर लैपटॉप स्टोर पे, और जान पहचान तो भाई थोड़ा बहुत डिस्काउंट भी हो जाएगा और एक बहुत बढ़िया कस्टम पीसी बिल्ड हो जाएगा। तो गाइस मैं आपको कॉन्फ़िगरेशन पहले बताने वाला हूँ, क्या क्या चीजें होने वाली है कस्टम पीसी के अंदर जो मैं बिल्ड करवा रहा हूँ। तो ठीक है गाइस फटाफट कॉन्फ़िगरेशन के ऊपर चलते हैं और बाद में आपको पूरा ब्लॉग कंटिन्यू करते हैं और पूरा बिल्ड होते हुए भी आपको दिखाने वाला हूँ। और भाई देख लेते हैं बैच नंबर फेक है ओरिजिनल है। सो भैया कैबिनेट कौन सा होने वाला है? फ्यूरियस X1 जो कि ट्रिपल फैन RGB फ्रंट पे है और 1 साइड टेम्पर्ड ग्लास है और बैक साइड में 1 फैन है। देख लो कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए अगर लेकर जाऊंगा तो। बिल्कुल RGB है सर। तो एक बात बताओ, ये वारंटी और क्या टर्म्स होती हैं कि अगर कुछ कैबिनेट में प्रॉब्लम हो या जो पर्टिकुलरली पार्ट्स लेके जा रहा हूँ? सर ऑल पार्ट्स की 3 ईयर और रैम की 10 ईयर्स आती है, बट कैबिनेट की 1 ईयर होती है जो कि फैन की वारंटी होती है सर। और इसकी जो आगे का ये जो पैनल है, इस पैनल का क्या सीन होता है, ये अनब्रेकेबल है क्या? ग्लास है सर, ये ग्लास है तो मतलब टूट सकता है? टूट सकता है। ठीक है, तो अब आगे चलते हैं कैबिनेट के बाद। Ryzen 3700X जो कि CPU है। ठीक है, CPU Ryzen 3700X और इधर है ये रहा। ठीक है गाइस, ये दिखा दे तो मेरा भाई सील पैक ही है, ठीक है, ये सील पैक्ड है। ऑलमोस्ट सारे प्रोडक्ट सील पैक्ड ही हैं। कैबिनेट में क्या ही होता है कि सील पैक ना हो उसके अंदर। और आगे कौन कौन से हैं? मदरबोर्ड B450 स्टील लेजेंड। ठीक है, जो इसका मदरबोर्ड होने वाला है B450 स्टील लेजेंड का ये रहा, इस साइड ये रहा। और इसमें आगे रैम 16GB × 2 3000 मेगाहर्ट्ज विथ RGB है रैम। ओके, रैम इधर है ना, ये रही गाइस रैम, सील पैक्ड है। ऑलमोस्ट सारे प्रोजेक्ट जितने भी दिखा रहा हूँ ना, सारे सील पैक्ड ही हैं प्रोडक्ट। ये भी ग्राफिक कार्ड 2070 गीगाबाइट 8GB। ठीक है, ग्राफिक कार्ड है अपना उस साइड गीगाबाइट का, ये रहा, ये भी सील पैक्ड ही है। ठीक है, आगे चलते हैं भैया। आगे कौन कौन से हैं? कैबिनेट मैंने आपको बता दिया है, कैबिनेट बता दिया। SMPS गीगाबाइट का B700, ठीक है, जो कि 18+ ब्राउन्ज होता है। ओके, क्या डिफरेंस क्या होता है इसमें? सर जी 18+ ब्राउन्ज होता है प्लस फुल्ली मॉडलर होता है। अच्छा, और जापानीज कैपेसिटर होता है इसका। ये रहा, ये भी पूरा ऑलमोस्ट रैप ही हो रखा है ये रहा। ठीक है गाइस, आगे हार्ड ड्राइव 2 TB
Seagate. ठीक है, ये रही हार्ड ड्राइव, ये रही, और ये भी शील्ड है यार। SSD 1 TB, SSD वहाँ उस साइड की P1 क्रूशियल है। NVMe. आगे रखिए, मैं 1 मिनट में ले लूँ। ठीक है, ये इसकी SSD है। CPU कूलर 240 Neptune, जो कि लिक्विड कूलर होता है और इससे CPU को हीट नहीं होने देता। ये इसके जस्ट With ये रहा। RGB. ठीक है, तो और कंप्लीट हो गया। बाकी कीबोर्ड माउस और वो बेसिक चीज़ें रह गई हैं, वो तो मैं देख लूँगा एंड में क्या चाहिए। और अब इसका एस्टीमेट कितना बैठता है? इसका एस्टीमेट सर, वैसे अगर मैं प्राइजेस के हिसाब से बताऊँ, मुझे डिस्काउंट अभी मत बताना, क्योंकि वो एंड में रिवील करने वाला हूँ कि ये पूरा टोटल कितने का मुझे पड़ा है, और विद GST बिल आपको एंड में दिखाने वाला हूँ। ठीक है, क्योंकि आपको ऑल PC कंप्लीट बिल्ड करके मिलेगा सर। ठीक है, तो चलो गाइस फटाफट बिल्ड करना स्टार्ट करते हैं PC को। ये था, आपने टाइम लैप्स में देखा होगा कि ना मैंने शिफ्ट कर दिया है। पहले ये सर्कल का था, ठीक है, पूरा का पूरा कैबिनेट सर्कल से शिफ्ट करके मैंने इसको कूल मास्टर का कर दिया है। रीजन ये था भैया, आपको बताने वाले, बेसिकली ऊपर का कोई रीजन था। भैया क्या रीजन था? रीजन ये था, इसका जो रेडिएटर होता है जहाँ फैन एडजस्ट होता है, हाँ। वहाँ सिर्फ एक ही फैन लग पा रहा था इस वाले में। हाँ, इस वाले में। हाँ, और इसमें ये तीनों फैन आ गए, जो तीनों फैन लगते हैं रेडिएटर। हाँ, इस साइड से दिखा देता हूँ, 1 मिनट रुको। नीचे से। हाँ, ये रहा, ये हो गया है। तो ये जो ये वाला था, इसमें सिर्फ सिंगल फैन आ रहा था। हाँ, ये रहा ना सिंगल, यहाँ से दिख सकता है। हाँ, ये देखो, ये सिंगल ग्रिल फैन आ रहा था, इसलिए सेट नहीं हो पाया, फिर हमने इसे चेंज किया। सो गाइस, यहाँ से अभी PC लेके बाहर रख दिया है और PC हो गया मेरा बिल्ड। और यहाँ पे है मेरे साथ भैया। और भैया क्या हाल है? बढ़िया भैया, कैसे हैं? मस्त हो एकदम। बढ़िया भैया। अच्छा, तो एक बात बताओ भैया कि अभी आपकी शॉप पर कौन कौन से मस्त लाइक नई सीरीज के प्रोसेसर्स आए हैं? भाई अभी इंटेल में 10 जनरेशन आया है, सारे सीरीज हैं, i3, i5, i7 एंड i9। तो सारे लेटेस्ट सीरीज और लेटेस्ट कंप्यूटर्स मेरे पास स्टॉक है। तो i9 जैसे 10 जनरेशन, हाँ, वो है सबसे जो टॉपर प्रोसेसर आता है, वो है i9 10 जनरेशन, ये रहा, जिसका मॉडल नंबर है ये रहा, ठीक है, 109000, और ये सील पैक्ड है। सील पैक्ड है। सो गाइस, मैं राइजन का आपको प्रोसेसर दिखा रहा हूँ, ठीक है, ये एक बार देखो। ये इसका प्राइस भैया कितना है? सर ये आपको मिलेगा 3,40,000 3,40,000 रुपीज। और इसका ये आप दे रहे हो या फिर इसका प्रिंट है इतने का? प्रिंट तो सिर्फ 5,50,000 यार ये देखो गाइस, 5,50,000 ये 5,50,000 इसका प्राइस है, और भैया दे रहे हैं 340 का दे रहे हैं भैया। तो भैया ये अभी एकदम न्यू आया और पूरी मार्केट में भी किसी के पास नहीं मिलेगा ना? नहीं मिलेगा, ये मेरे पास सिर्फ है, क्योंकि एमपी का डिस्ट्रीब्यूटर सिर्फ हमारे पास है। हाँ, और ये प्रोसेसर पूरे दिल्ली में नहीं, पूरे इंडिया में नहीं मिलेगा, लगभग मैं ये कहूँगा। तो ऑनलाइन लोगे तो ऑनलाइन भी कितना ज्यादा डिफरेंस है? आपको 375 का मिलेगा। तो गाइस देख लो, 20-25 हज़ार का डिफरेंस है इसके अंदर, ठीक है। तो भाई मैं आपको हमेशा रिकमेंड करता हूँ कि यार इस शॉप से आके ले लेना। तो यही मैं आपको कह रहा हूँ, ये देखो ये प्रोसेसर, और इसी के साथ साथ और भी है, जैसे कि इंटेल के हो गए, राइजन 9 हो गए, और साथ ही साथ में इंटेल की सीरीज में भी आए ना, जनरेशन चेंज हुई है ना। 10 जनरेशन आया ना, ये आया है, फिर i7 आया 10 जनरेशन, i5 आया, सारे सीरीज इंटेल का सारे। और गाइज मैं आपको दिखा दूं, पूरी की पूरी शॉप पे देख रहे हो, सारे के सारे प्रोडक्ट्स भरे हुए हैं। ये आपको मिलेगा प्रोडक्ट, ये देखो गाइस, i7 10 जनरेशन, इसका प्राइस कितना हो जाता है? सर आपको मिल जाएगा 29,500। 29,500।
पहले क्या हुआ था, बहुत ज्यादा दिक्कत हो गई थी कि किसी शॉप के ओनर ने ये बोला था कि भाई यहाँ पे प्रोडक्ट्स फेक मिलते हैं, यहाँ पे जो भी चीजें हैं वो फेक है ना। मैं नाम नहीं लूंगा किसी बंदे का क्योंकि मैं किसी को कुछ नहीं कहना चाहता, और पर्सनली मैंने भी यहाँ से अभी अपना पीसी बिल्ड करवाया, तो भाई मैं, मेरे माथे पे पागल तो लिखा नहीं है कि भाई अगर यहाँ से किसी शॉप से गलत सामान मिल रहा है मैं वहां से अपना पीसी बिल्ड करवाऊंगा। तो गाइस जितनी भी चीजें सब वारंटी में होने वाली हैं, ठीक है। तो एक बार डिस्क्रिप्शन में जाकर जरूर चेक कर लेना कि वहां पे क्या क्या चीजें हैं, और भैया का पूरा नंबर और शॉप का भी मैं पूरा का पूरा एड्रेस दे दूंगा जैसे कि लास्ट वीडियो में दिया था। और गाइस थैंक यू सो मच इतना सपोर्ट करने के लिए। और यार व्लॉग्स अब आने वाले हैं, बहुत सेक्सी सेक्सी व्लॉग्स आएंगे, तो एक बार पूरी वीडियो को देख लेना, ठीक है। सो गाइस अभी मेन प्रोसीजर आ गया है बिल पेमेंट का। तो भैया अब ये बिल, ये आपको बिल 1,45,500 1,45,500 रुपए का ये रहा जीएसटी का बिल। मैं दिखा दूं, ये रहा भैया का जीएसटी नंबर, ये मेरे नाम से बिल है और ये इसका अमाउंट है, ये रहा। अबे यार भैया आपने तो एकदम ही सदमे में डाल दिया मुझे यार। मैनेज करके बना दिया था और बहुत ही अच्छा प्राइस लगा होगा आपको। हर चीज का अच्छा सा प्राइस लगा Super and है, best। सिर्फ मुझे प्राइस नहीं है, जो मेरी आएंगे, वीडियो देख के आया हर है एक के लिए एक जैसे प्राइस है। हमारे इंडिविजुअल कस्टमर जितने भी हैं उनको प्राइस अच्छा देना होता है और सर्विस सपोर्ट, इसी बेस पे हम काम कर रहे हैं और काम कर रहे हैं। तो ठीक है गाइस, ये रहा मेरा ऑफिशियल जीएसटी वाला बिल जो मैंने कटवाया। ऑलमोस्ट मेरे इक्विपमेंट्स जो थे मेरे टोटल थे इसमें, डिस्क्रिप्शन ऑफ गुड्स में 15 टोटल 15 इक्विपमेंट्स है और बाकी इनका प्राइस है। भाई इतना ज्यादा मत देखो, ठीक है। ठीक है। सो भैया मेरा कार्ड, आप करो पेमेंट। सर आपको 2% एक्स्ट्रा लग रहा है। हाँ। और चलिए आप रेगुलर कस्टमर में आप आ जाओगे, भैया पे सीधे है, इसमें मैं 1% पे कर रहा हूँ 145,500। हाँ। 1% कार्ड से बैंक चार्ज, ठीक है। आपको टोटली अमाउंट जो है ना 146,955 हो रहा है। तो मैं आपको राउंड ऑफ में ले जा रहा हूँ 146,900 कर रहा हूँ। तो ये तो बैंक चार्जेस है ना। बैंक मतलब 2% है, बट कस्टमर के हिसाब से होता है, मतलब उससे अगर आप पीसी अच्छा लिया तो मैं आपको 1% ही लगा। ठीक है, तो 146,900 फाइन कंप्लीट है। ठीक है। पूरा ही लेगा क्या? कट गया भाई, कट गया। लो भैया, एक तो एक कापी आप ले लीजिए। हाँ। ये तो मेरा है, एक कापी और निकालता हूँ। ठीक है, हाँ थैंक यू भैया। सो गाइस पेमेंट हो गई है, अब चलते हैं यहाँ से फटाफट डिलीवरी लेके चलते हैं अपने घर पे।